रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी हदीस है जिसका मफहूम है कि अल्लाह ऐसे बंदे को बड़ा पसंद करता है जिसमें दो क्वालिटीज़ हो, एक इखलाक में अच्छा और एक कसरत से मौत को याद कर। बल्कि जो अल्लाह अल्लाह को मानने वाला है वो तो अपनी कब्र साथ लेके चलता है। तो उसमें जब आप बैठते तो फिर आपको रियलाइजेशन होती है कि भाई मैं तो एक थोड़े से अरसे के लिए इधर हूँ, तो मैंने काम करने हैं, ज़िंदगी का शुक्र अदा करना है और मौत का इंतज़ार करना है। आजकल बहुत सारे लोग ना मौत से डरते हैं कि मौत का डर ये मौत का डर के पता नहीं, तो मौत वक्त से पहले आ नहीं सकती, वक्त के बाद। वो आपकी बात में हमेशा बताता रहता है सर। आप कहते हैं कि मौत तो ज़िंदगी की हिफाजत करती है। यस, मौत जब तक की हिफाजत करती है, मेरी बात नहीं है। मतलब वही